हेलो दोस्तों, कैसे हो? उम्मीद करते हैं बढ़िया मस्त है। दोस्तों आज का आप लोग लेके आ गया फानी वीडियो करता है। आपको फानी वीडियो का सॉन्ग वगैरह आप लोग को चाहिए, एकदम गारंटी दे रहे हैं बिना कॉपीराइट वाला। आपको पास डाउनलोड नहीं हो रहे तो मेरा व्हाट्सएप ग्रुप से मिल सकती है। मैं डाउनलोड करके ऑलरेडी रख कर आप लोग को दिखाता है कैसे आप लोग कर सकते हैं। आपका डाउनलोड करेगा, मैं तुमको बोल रही है, दिखाता है आप लोग को। ठीक है फ्रेंड, इसमें दिखाता है कितना मैं डाउनलोड करके आप लोग के लिए रखा है। इधर दिखता है, इस साइड में आप लोग दिखाते हैं। इसको आप लोग कर सकते हैं। इधर से प्ले आप लोग को एक बार दिखा देता है प्ले करके। ये इसको इस सॉन्ग वगैरह आप लोग को चाहिए तो मेरा व्हाट्सएप ग्रुप से मिल सकते हैं। ठीक है फ्रेंड, तो एक बार मैं इसको प्ले करके दिखा देता है। उसको बाद मैं तुमको दिखाता है ये मेरा सॉन्ग वगैरह है, आप लोग को दिखा देता है। दिख रही है मेरा ये बिना कॉपीराइट वाला, एकदम को गारंटी दे रही है आपको अच्छा चलेगा। आप लोग टेंशन मत लो, ये डाउनलोड कर सकते हैं। आपका नहीं हो रही तो मेरा व्हाट्सएप ग्रुप से मिल सकती है। आपको टेंशन मत लो भाई, तुम तो देख सकते हैं। आप लोग दिखा देता है, एक बार इसको देख लेता है। एकदम गारंटी दे रहे हैं। 200-300 है मेरे पास अभी। तुम लोग को चाहिए तो मेरा व्हाट्सएप ग्रुप से डाउनलोड कर सकते हो। ग्रुप में रख दिया, तुम लोग जितना मर्जी आप लोग डाउनलोड कर सकते हो। एकदम गारंटी दे रही है आप लोग को, एकदम मस्त है। इसको प्ले करके दिखाता है, देख लो। दिखा देते हैं। इसके बाद 2 नंबर को आप लोग दिखता है, इसको आप लोग कर सकते हैं। इसको डाउनलोड कर सकते हैं। इसका रख दिया मैं व्हाट्सएप ग्रुप से, आप लोग को गारंटी दे रहे हैं। इसको डाउनलोड कर लो जल्दी जल्दी भाई। तुम्हारा तो तुम लोग के लिए मैं करते कितना मेहनत करके, तुम लोग लाइक नहीं करते। लाइक कर दो, चैनल को सब्सक्राइब कर दो भाई। जल्दी जल्दी सब्सक्राइब कर देगा। जितना जल्दी सब्सक्राइब करो उतना जल्दी वीडियो आ सकते हैं। एकदम गारंटी दे रही है, वीडियो एकदम रेगुलर रहेगा। एक बार इसको मैं प्ले करके दिखा देता है एक बार। देख लिया भाई। ये वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कर दो, चैनल में लाया तो सब्सक्राइब कर दो जल्दी जल्दी भाई। तुम लोग सब्सक्राइब करेगा जितना जल्दी उतना जल्दी वीडियो आ सकते हैं। आप लोग को वीडियो पसंद है तो लाइक कर दो भाई। बाय बाय।